أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما وقال ربنا عز وجل في مقام آخر وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد وقال النبي صلى الله عليه وسلم من مشى مع ظالم ليقويه فقد خرج من الإسلام أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم ہر قسم کی تعریفات تسبیحات اللہ رب العالمین کے لیے احکم الحاکمین کے لیے بے شمار ان گنت لا تعداد درود و سلام پیارے پیغمبر ساقی کوثر شافی محشر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر کہ جن کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے ہادی رہبر اور رہنما بنا کر بھیجا ہے وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا تیسواں سپارہ ہے اللہ رب العالمین سورہ فجر کے اندر بیان فرما رہے ہیں کہ آپ لوگ وراثت کا جو مال ہے اس کو بہت زیادہ کھاتے ہو وَتَأْكُلُونَ التُّرَاثَ أَكْلًا لَّمًّا آپ وراثت کے مال کو کھاتے ہو بہت زیادہ کھانا وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا اور مال کے ساتھ تم بڑی دل جمی والی محبت کرتے ہو کَلَّا اِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا ہرگز ایسا نہیں ہے کہ آپ کو وہ وقت یاد ہونا چاہیے اِذَا دُكَّتِ الْأَرْضُ دَكًّا دَكًّا کہ جب زمین جو ہے وہ ریزہ ریزہ کر دی جائے گی وَجَاءَ رَبُّكَ اور آسمان کا رب ہوگا وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا اور جتنے بڑے سے بڑے ملائکہ ہیں اللہ کے سارے فرشتے قطار در قطار کھڑے ہوں گے ایک صف بہ صف کھڑے ہیں کسی کو جرت نہیں ہے کوئی آگے ہو کوئی پیچھے ہو وجیء یومئذ بجہنم اللہ تعالیٰ اس دن جہنم کو بھی لے آئیں گے یومئذ یتذکر الانسان وانا لہ الذکرا اس دن انسان نصیحت حاصل کرے گا وانا لہ الذکرا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر اس کے لیے نصیحت کا وانا لہ الذکرا پھر اس کے لیے موقع ہی نہیں ہے نصیحت حاصل کرنے کا وقت گزر چکا ہے ٹائم گزر چکا ہے عزیز بھائیو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے دوسرے مقام پر یہی اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے فرمایا
وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، جو لوگ ظلم کرتے ہیں، ایک دوسرے پر زیادتی کرتے ہیں، ایک دوسرے کا مال کھاتے ہیں، ایک دوسرے کی جگہ کے اوپر قبضہ کر لیتے ہیں، وَلَا تَرْكُنُوا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ایسے لوگوں کی طرف تم نے مائل نہیں ہونا، جھکنا نہیں ہے۔ وَلَا تَرْكُنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، جو ظالم ہیں آپ اس کی طرف جاتے کیوں ہیں؟ آپ اس کی مدد کیوں کرتے ہیں؟ اس کا ہم نوا کیوں بنتے ہیں؟ اس کا دستے بازو کیوں بنتے ہیں؟ فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اگر آپ ظالم کا ساتھ دیں گے تو جہنم کی آگ تم کو پکڑ لے گی۔ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ، پھر تمہاری کوئی مدد نہیں کی جائے۔ عزیز بھائیو، انسان کے لیے بہت ہی زیادہ اہمیت کا عمل ہوتا ہے کہ انسان اپنے کسی مسلمان بھائی کی مدد کرے، اس کے کسی کام آ جائے، اس کو رستہ دکھا دے، اس پر خرچ کر دے، اس سے اچھی بات کر لے، یہ بھی صدقہ ہے۔ مصیبت کے اندر مسلمان ہے، اس کی مصیبت کو دور کر دیا جائے، اس کی مدد کر دی جائے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، اللہ پاک اپنے بندے کی اس وقت تک مدد کرتے رہتے ہیں جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا ہے۔ آج ہماری حالت یہ ہے، ہم اپنے بھائی کی مدد کرنا تو دور کی بات ہے، اس کو دکھ میں دیکھنا، پریشانی میں دیکھ کر ہمیں خوشی ہوتی ہے۔ میرا بھائی ہے، کلمہ پڑھنے والا ہے، مسلمان ہے، اس کو دکھ ملا ہے، اس کو اذیت پہنچی ہے، اس کی کوئی قطع تعلقی ہو گئی ہے، اس کے گھر کے اندر جھگڑا پڑ گیا ہے، مجھے خوشی ہوتی ہے۔ کیسے ہم ہو چکے ہیں، ہمارا کردار کس طرح کا ہو چکا ہے، ہماری سوچیں کس طرح کی ہو چکی ہیں؟ عزیز بھائیو، واللہ فی عون العبد، جس طرح کا ہمارا کردار ہے، کیا اللہ ہماری مدد کرے گا؟ ہم اپنے بھائیوں کی مدد نہیں کرتے، اس بارے میں ہم سوچتے نہیں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیان فرماتے ہیں جو آج اپنے کسی بھائی کی مدد کرے گا، اس سے کوئی تکلیف دور کرے گا، کل قیامت کا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ اس سے تکلیفوں کو دور کریں گے۔ عزیز بھائیو، اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرنا تو درکنار، آج مسلمان مسلمان کے اوپر ظلم کرتا ہے، زیادتی کر رہا ہے، اس کے حق کو چھین رہا ہے، ظالموں کا ساتھ دے رہا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم دے کر ارشاد فرماتے ہیں انصر اخاک ظالما او مظلوما، اے مسلمان اپنے بھائی کی مدد کرو، چاہے وہ ظالم ہے یا مظلوم۔ اگر وہ ظلم کرنے والا ہے، اس کو ظلم سے ہٹاؤ، اگر وہ مظلوم ہے، اس کی مدد کرو۔ قیامت کا دن ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ پاک ایک مسلمان کو، ایک انسان کو بیارو مددگار چھوڑ دیں گے، وہ سوال کرے گا اے اللہ، آج تو کوئی سہارا نہیں ہے تیرے سہارے کے سوا، آج تو نے بیارو مددگار مجھے چھوڑ دیا، کون میرا حامی و ناصر ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ دنیا کے اندر تو رہتا تھا، زندگی بسر کرتا تھا، تجھ تک اطلاع پہنچی تھی، تجھے علم ہوا تھا، تیرا میرا فلاں بندہ بھوکا ہے، پیاسا ہے، مظلوم ہے، تو نے اس کی مدد نہیں کی، آج تجھے بیارو مددگار چھوڑ دیا جائے گا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، جدھر آپ دیکھتے کہ کوئی ظلم کر رہا ہے، آپ فوری اس سے برات کا اظہار کر لیتے۔ اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے ساتھ ایک جنگ کے اندر، کفار پر یلغار ہو رہی ہے، یہ صحابی رسول بھی ان پر یلغار کر رہے ہیں، کافر ان پر یلغار کر رہے ہیں، حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ، ایک کافر وہ ان پر وار کر رہا تھا، ان کی باری آئی، اس کو مارنے لگے ہیں، وہ درخت کے پیچھے ہوا، اس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا۔ اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے، اس پر اپنی تلوار کا وار کیا ہے، اس کو دو ٹکڑے کر دیا ہے، قتل کر دیا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس معاملہ پہنچا، آپ نے فرمایا اے اسامہ، جب اس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تھا تو انہیں اسے قتل کیوں کیا؟ اے اللہ کے نبی، اس نے تو لا الہ الا اللہ مجھ سے بچنے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے، تلوار کے وار سے بچنے کے لیے لا الہ الا اللہ پڑھا ہے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اشققت قلبہ، اے اسامہ، کیا تو نے اس کا دل پھاڑ کے دیکھا تھا، چیر کے دیکھا تھا کہ اس نے لا الہ الا اللہ تیری تلوار سے بچنے کے لیے پڑھا ہے؟ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اے اسامہ، میں تمہارے اس عمل سے برات کا اظہار کرتا ہوں،
कल क़यामत का दिन होगा, तुम जानो अल्लाह जाने जो तुमने अमल किया है। चे जाए उसने ला चे जाए वो दरख्त के पीछे आया है मगर उसने ला इलाहा इल्लल्लाह तो पढ़ा है ना, आपका फिर ये जुल्म हो जाता है, आपने उसे कत्ल क्यों किया। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जिधर भी ऐसी बात देखते आप फौरी बरात के इजहार कर लेते। बनू मखज़ूम कबीले की एक औरत है, उसने चोरी की है, अब शरीयत नाफिज हो चुकी है कि उसका हाथ काटा जाएगा, शरीयत का कानून है, अल्लाह ताला ने कानून मुकर्रर किया है चोर का हाथ काटा जाएगा। इस औरत ने चोरी की है, अब इसका हाथ काटा जाने लगा है, बनू मखज़ूम वाले कबीले वाले जमा हुए, हमारी कबीले की एक औरत का हाथ काट दिया गया, हमारे पल्ले क्या रह जाएगा, किसी को मुंह दिखलाने के काबिल नहीं रहेंगे। सारे इकट्ठे होते हैं, जतन करने लगे, कोशिश करने लगे, आखिर में क्या देखते हैं कि हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह बोले बेटे हैं। वो कहते हैं हम उसामा के पास जाते हैं, वो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, सिफारिश करेंगे हमारी औरत उसका हाथ कटने से बच जाएगा। उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर सिफारिश करते हैं, आपके चेहरे का रंग तब्दील हो जाता है। आपने फरमाया नबी अलैहिस्सलाम आपके चेहरे का रंग तब्दील हो गया, आपने फरमाया वलौ अन्ना फातिमा बिन्ती मुहम्मद सरकत लक़तातु यदहा। उसामा तुम उसकी सिफारिश की बात करते हो, उसको माफ़ कर दिया जाए, उसका हाथ ना काटा जाए, जुल्म हुआ है, उसने जुल्म किया है, उसने चोरी की है, इस जुल्म के खिलाफ मुझसे सिफारिश कर रहे हो। ए उसामा अल्लाह की कसम है, अगर इमामुल अंबिया को इस दुनिया के अंदर सबसे प्यारा सबसे प्यारी जो जात है जो हस्ती है इनके दिल का टुकड़ा जिगर का टुकड़ा हजरत फातिमा है, रब्बे काबा की कसम है अगर मेरी बेटी फातिमा चोरी करे मैं उसका भी हाथ काट दूंगा। अजीज भाइयों सोचने की बात यह है, हम मुसलमान हैं, कलमा पढ़ने वाले हैं, इस्लाम पर अमल करने वाले हैं, एक अल्लाह को मानने वाले हैं, मगर अल्लाह पाक हमारी मदद क्यों नहीं करते, हमारे आमाल इस तरह के हैं, हमारी इबादतें कबूल नहीं होती, वजह क्या है? अल्लाह ताला ऐसी नमाज़ों को कबूल नहीं करते, ऐसे रोज़ों को, ऐसे सदकात को, खैरात को, रियाजतों को, साले आमाल को अल्लाह पाक कबूल नहीं करते जिन आमाल के अंदर जुल्म की आमेज़श होती है, आमाल के अंदर जुल्म है, अल्लाह ताला इस अमल को कबूल कैसे कर ले। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम क्या क्या बयान फरमाते हैं, फरमाया तुईनु अला ज़ुल्मिन बिज़ुल्मिन औ आना मन आना अला ज़ुल्मिन, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसने किसी जालिम की मदद की है, मन आना अला ज़ुल्मिन मन आना बिज़ुल्मिन अला ज़ुल्मिन, जिसने किसी जालिम की जुल्म के खिलाफ मदद की है। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फलम यज़ल फ़ी सख़तिल्लाह, वो हमेशा अल्लाह के गज़ब के नीचे रहते हैं। मेरा भाई ज़्यादती करता है मैं उसका साथ देता हूँ, मेरी बहन ज़्यादती करती है मैं उसका साथ देता हूँ, मेरा वालिद ज़्यादती करता है मैं उसका साथ देता हूँ, दूसरे फरीक को, दूसरे गिरोह को, दूसरी बरादरी को, दूसरी जमात को मैं ठुकराने के लिए तैयार हो जाता हूँ, मुझे कोई परवाह नहीं होती। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं फलम यज़ल फ़ी सख़तिल्लाह, जो अपने भाई की परवाह करता है, अपने वालिद की परवाह करता है, अपने अपनी बेटी की परवाह कर ले, अपनी वालिदा की परवाह कर ले, अपने अजीज़ो अकारिब की परवाह कर लेता है मगर अपने ईमान की परवाह नहीं करता, अपने ईमान को मजबूरी नहीं समझता, अजीज़ो अकारिब को मजबूरी समझ लेता है। फलम यज़ल फ़ी सख़तिल्लाह, वो हमेशा अल्लाह के गज़ब के नीचे ठहरा रहता है, हत्ता यंजियाहू, जब तक अपने इस अमल से बाज नहीं आएगा अल्लाह के गज़ब के नीचे। जो अल्लाह के गज़ब के नीचे आ जाए उस पर रहमत कैसे आए, उसका कोई अमल कबूल कैसे होगा जो अल्लाह के गज़ब के नीचे। अजीज भाइयों अगर सोचा जाए हम में से कितने मुसलमान अल्लाह के गज़ब के नीचे, कितने मुसलमान हैं जो अल्लाह के गज़ब को दावत देने वाले हैं, जो जुल्म के खिलाफ नहीं है बल्कि जालिम की मदद करने वाले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, फरमाया जो कोई मुसलमान जालिम की हिमायत करता है, मन आना ज़ालिमन, हदीस के अल्फाज़ हैं, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन आना ज़ालिमन, जिसको पता चल जाता है कि ये जुल्म कर रहा है, ये ज़ालिम है, ये कातिल है, ये गासिब है, इसने हक छीना है, इसने ज़्यादती की है, इसने कत्ल किया है, इसने दूसरे की ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा किया है, फरमाया जिसको पता चल जाता है फिर भी उसकी मदद करता है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का ज़िम्मा उससे उठ जाता है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का ज़िम्मा उससे उठ जाता है, ऐसे इंसान से अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम बरी हो जाते हैं।
हर जगह पर जालिम की मदद की जाती है, किसी को नाहक कत्ल कर दिया जाता है, वो अदालत का रुख करता है, वो थाने का रुख करता है, उसकी बात को सुना नहीं जाता, बल्कि उल्टा उसके ऊपर केस दायर कर दिया जाता है, उल्टा उसको जो है ना उस पर जुल्म किया जाता है, ज्यादती की जाती है, ज़हनी तौर पर उसको टॉर्चर किया जाता है। अजीज़ भाइयों, ये कैसा इस्लाम है, लोग रियाया पर जुल्म करते हैं, ज़ालिमों का साथ देते हैं और ज़ालिम हुक्मरानों का साथ देते हैं। अल्लाह की कसम, क्या हमें अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम का उसवा याद नहीं है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन आना ज़ालिमन, फरमाया जिसने किसी ज़ालिम हुक्मरान की मदद की है। पता है ये जो मेरा लीडर है, जिसको मैं लीडर मानता हूँ, जिसकी इक्तदा करता हूँ, जिसकी पैरवी करता हूँ, जिसको अपने माथे का झूमर बनाया हुआ है, जिसके पीछे चल रहा हूँ, जिसके चर्चे करता हूँ, अवाम के अंदर जिसके नारे लगाता हूँ, पता है ये ज़ालिम है, ये रिश्वतखोर है, ये लोगों का हक खाने वाला है, फिर भी उसकी हिमायत करता है, उसका साथ देता है, उसकी बात करता है, उसकी हिमायत की बात करता है, लोगों को इस बात पर उभारता है कि वो भी उसकी हिमायत करें। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फलैसा मिन्नी, जो ज़ालिम हुक्मरान को जानने के बाद उसकी हिमायत करता है, उसका साथ देता है, उसके नारे लगाता है, फलैसा मिन्नी, उम्मत मुहम्मदिया से उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है। आज आपको सैकड़ों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों मुसलमान ऐसे मिलेंगे जो अपने अपने कायद के पीछे लगे हुए हैं, हालांकि पता होता है मेरा जो कायद है रिश्वत भी खा लेता है, मेरा जो कायद है जिना भी करता है, जुल्म भी करता है, ज्यादतियाँ भी करता है, चोरियाँ भी करता है, डकैत भी है, फ्राड भी करता है, सारे के सारे गंदे धंधे इसके अंदर पाए जाते हैं, उसके बावजूद उसकी मानता है, उसको सच्चा साबित करता है। फरमाया फलैसा मिन्नी, उम्मत मुहम्मदिया से ऐसे इंसान का ताल्लुक नहीं है। अज़ीज़ भाइयों, जैसे शिरक जैसा अजीम गुनाह अल्लाह की ज़ात उसको माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है, ऐसे ही हुकूकुल इबाद को तलब करना अल्लाह की ज़ात ऐसे गुनाह को कभी भी माफ़ नहीं करेगी। तीन वईदें सुनाई हैं, फरमाया पता चल जाए जो जालिम है उसका साथ देने वाला, फरमाया तीन वईदें उसके लिए, फलैसा मिन्नी, पहली वईद वो उम्मत मुहम्मदिया में से नहीं है, और दूसरी वईद वलस्तु मिन्हु, मेरे साथ उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है। मैं इमामुल अंबिया सरवरे कौनैन, मैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से उसका कोई तल्लक बाकी नहीं रहता। और फरमाया वो अलैसा बिवारिदिन अलैयल अलैयल हौज़ा, कल क़यामत का दिन होगा मेरे हौज़ पर आने की वो तवक्को ना रखे, अल्लाह उसको मेरे हौज़े कौसर से महरूम कर देंगे। अल्लाह पाक इसको हौज़े कौसर से महरूम कर देंगे, पीने के लिए पानी नहीं है, 50,000 साल तक ये प्यास को बर्दाश्त करता रहेगा। आज इंसान के साथ कोई भी मामला पेश आ जाए, वो कहीं का भी रुख कर ले, हर तरफ जुल्म होता है, ज्यादती होती है, जुल्म के साथ जुल्म के तरीके से लोग उसका उस पर और जुल्म करते हैं, जालिमों की हिमायत होती है, बल्कि आज किसी के साथ कोई जुल्म हो जाए, वो अदालत की तरफ रुजू कर ले, वकील उससे पैसे खाता है, वकील उससे नाहक पैसे खाते हैं और तरह तरह की उसको बातें सुनाते रहते हैं, कोई इंसाफ नहीं मिलता। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं, फरमाया अल-क़ज़ातु सलास, ये जो फैसला करने वाले हैं, ये जो जज हैं, तीन तरह के लोग, अल-क़ज़ातु सलास, जिनके पास तुम फैसला लेके जाते हो, ये तीन तरह के हैं। फरमाया दो किस्में ऐसी हैं, दो तरह के जज ऐसे हैं जो जहन्नम की आग में जाएंगे, अल्लाह ने उन पर जन्नत को हराम कर दिया है, ये जन्नत में आ ही नहीं सकते, जन्नत में दाखिल हो ही नहीं सकते। फरमाया सिर्फ एक तरह का जज जो है वो जन्नत में जाएगा। वो कौन है जो जन्नत में जाएगा, वो कौन है जो अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक ठहरेगा? फरमाया मन अराफल हक का फ़क़ा बिही, वो इंसान, वो जज, वो फैसला करने वाला, वो मुनसिफ, वो मुक्सिद, जो केस को सुनता है, फिर किसी की रिश्वत को कबूल नहीं करता, किसी की सिफारिश को कबूल नहीं करता, किसी के दबाव को आड़े आने नहीं देता, किसी की काल का प्रेशर दबाव उसको इस बात से हटा नहीं सकता। मन अराफल हक का फ़क़ा बिही, जो हक को देखता है, जान फटक करता है, पहचानता है, हक को जब समझ जाता है तो हक वाले के हक में फैसला कर देता है, जो जालिम है उसके खिलाफ फैसला कर देता है। फरमाया अल्लाह इसको जन्नत में दाखिल कर देंगे।
और फरमाया दूसरी तरफ वो इंसान है मन अरफ अल हक्का वलम यक्ज़ा बिही, जिसने हक को जान लिया है, पैसे पकड़ लिए हैं, बीच में तल्लुक आ गया है, बीच में रिश्तेदारी आ गई है, बीच में जमात आ गई है, बीच में पार्टी आ गई है, फरमाया इसके इस अमल की वजह से अल्लाह इसको जन्नत के ऊपर हराम करार दे देंगे, जन्नत में जा ही नहीं सकेगा, जुल्म करने वाला, जालिम का साथ देने वाला, फरमाया कभी भी जन्नत के अंदर अल्लाह की रहमत के अंदर जा ही नहीं सकेगा। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो जालिम की हिमायत करता है मगर जुल्म नहीं करता, ये भी जालिम के साथ बराबर का शरीक। अगर उस पर जन्नत हराम तो इस पर भी जन्नत हराम, अगर वो जहन्नम में जाएगा ये भी जहन्नम में जाएगा। अज़ीज़ भाइयों, कितने कितने हमारे घराने अक्सरियत होता ही ऐसे हैं, हम अपने वालिदैन की, रिश्तेदारों की, अज़ीज़ो अक़रबा की बात को कबूल करते हैं और अफसोस इस बात का होता है कि जब कोई हमारा भाई, हमारा दोस्त हमसे ये बात कहे कि आपकी गवाही चाहिए, हम बग़ैर तहकीक के ये बात कह देते हैं आपके ख़िलाफ़ मुझे एक या सैकड़ों गवाहियाँ देनी पड़ेगी, मैं देने के लिए तैयार, एक गवाही की बात करते हो, मैं दो तीन चार जितनी गवाहियां कहो, तुम्हारे लिए हक को पहचाना नहीं है, तहकीक नहीं की, सिर्फ दोस्ती को देखा है, सिर्फ ताल्लुक को देखा है, दुनियादारी को देखा है, कहा तुम्हारे लिए मैं जितनी गवाहियां कहो उतनी देने के लिए तैयार हूँ। मौजमुल कबीर अत्तबरानी की रिवायत है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं मम मशा मा ज़ालिम लियुक्वियहू, जिसको पता चल जाए ना कि ये इंसान जालिम है और फिर वो इसे मदद तलब करे कि आओ मेरा साथ दो, मेरी मदद करो, मेरे साथ चलो, फरमाया लियुक्वियहू, ये उसके साथ चल पड़ता है ताकि इसका दस्ते बाजू बने, इसकी तरफ से दबाव और बढ़े ताकि इसका पलड़ा भारी हो जाए। लियुक्वियहू मम मशा मा ज़ालिम लियुक्वियहू, जो जालिम का साथ देने के लिए चल पड़ता है लियुक्वियहू ताकि इसको तकवीयत मिले, फ़कद खारज मिनल इस्लाम, अल्लाह पाक ऐसे इंसान को इस्लाम से खारिज कर देते हैं। हदीस के अल्फाज हैं, अपनी बात नहीं है, मौजम कबीर लित्तबरानी की रिवायत है, फ़कद खारज मिनल इस्लाम, जो जालिम का साथ देता है, उसकी मदद करता है, उसके साथ जाता है। ख़ानदानों के अंदर, बरादरियों के अंदर कितने झगड़े ऐसे हो जाते हैं बावजूद उनके जुल्म के, हम उनका साथ देने के लिए चले जाते हैं। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो ऐसा करता है फ़कद खारज मिनल इस्लाम, इस्लाम से ये बंदा खारिज हो जाता है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैह जेल के अंदर बंद हैं, सऊबते बर्दाश्त कर रहे हैं, सुबह का वक़्त फजर की नमाज के बाद सहरा के अंदर इनको ले जाया गया। इमाम अहमद बिन हम्बल सुबह का वक़्त फजर के बाद सहरा में ले जाकर इनको मारना शुरू किया गया है, इतनी मार पड़ रही है, इतनी मार पड़ रही है, रावी बयान करता है हत्ता के सूरज तुलू हो गया, हत्ता के हम सूरज इतना बुलंद हुआ कि उसकी तपश को महसूस करने लगे, मारने वाले जल्लाद को पसीना आ चुका है, इतना मार रहे हैं। उन्होंने जब देखा कि इमाम अहमद बिन हम्बल बेहोश हो रहे हैं, होश में लाया गया, पानी का प्याला पेश किया गया, अहमद पानी को पी लो, पानी को पी लो, तुम्हारी होश कायम हो जाएगी, होशो हवास कायम हो जाएंगे। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे इतना तुमने मारा है, मुझे पानी पेश कर रहे हो, आखिर किस लिए? मैंने तो आज रोज़ा रखा हुआ है। अहमद बिन हम्बल फिर जेल में आए हैं, जेलर ने आकर सवाल किया ए अहमद बिन हम्बल मुझे ये बात बतलाओ, हुकूमत तुम पर जुल्म करती है, हुक्मरान तुम पर जुल्म करते हैं और मैं हुक्मरानों का मुआविन हूँ, मेरी ड्यूटी यहाँ पर लगी हुई है, मैं इस बात पर राज़ी नहीं हूँ कि तुम्हारे ऊपर जुल्म किया जाए, मगर मैं उनसे तनख्वाह लेता हूँ, मैं उनसे पैसे लेता हूँ, मैं उनका मुआविन इस अंदाज़ से हूँ, मगर मैं तुम्हारे ऊपर जुल्म तो नहीं करता, मैं इस बात पर राज़ी नहीं होता, क्या मुझे भी गुनाह मिलेगा आपको मारने का, आप पर जुल्म करने का, आपको जेल में बंद करने का? सारा कुछ उन्होंने किया है, जेलर मैं हूँ, ड्यूटी मेरी है, मेरा मैंने बंदोबस्त करना है, क्या इस गुनाह के अंदर मुझे, मैं भी शरीक हूँ या मुझे भी गुनाह मिलेगा? इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अली कहने लगे तू इस गुनाह के अंदर सिर्फ शरीक ही नहीं बल्कि तू भी उन जैसा है, पैसों की खातिर उनका साथ तू क्यों देता है, हक वालों को मारने के लिए जालिमों का साथ क्यों देते हो, तू भी उन जैसा है जैसे वो जुल्म में शरीक है, ऐसे तू भी जुल्म में शरीक है और ऐसे लोगों की अल्लाह ताला मदद नहीं किया करते।
अज़ीज़ भाइयों, हमारे जो अभी रमज़ानुल मुबारक का महीना आने वाला है, अपने इन आमाल की सलाह कीजिए। अगर कोई किसी के ऊपर जुल्म करता है, जुल्म नहीं करना चाहिए, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के हुक्म को समझना चाहिए। उनसुर आखा का ज़ालिमन अव मज़लूमा, अपने भाई की मदद करो, अगर वो ज़ालिम है तब भी मदद करो, जुल्म से उसको रोक दो, अगर वो मज़लूम है तब भी उसकी मदद करो। मेरे अज़ीज़ भाइयों, कितने मुसलमान ऐसे हैं, हमारा किरदार किस तरह का है? रमज़ानुल मुबारक का महीना आने वाला है, अगर इस तरह की कभी बीमारियां हमसे दूर ना हुई, अल्लाह की कसम रमज़ान के रोज़े रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा क्या होगा? जब इंसान अल्लाह के गज़ब के अंदर हो, जब इंसान अल्लाह की रहमत से दूर हो, जब इंसान के बारे में जहन्नम का फैसला कर दिया जाए, इसकी नमाज़ें कबूल कैसे होंगी, इसके रोज़े कबूल कैसे होंगे? इसने अपने अजीज़ो अकरबा को देखा, अपने ताल्लुक को देखा, दुनिया को देखा, दौलत को देखा, मजबूरी दौलत बनी है, मजबूरी औलाद बनी है, मजबूरी ताल्लुक बना है। अजीज़ भाइयों, सबसे बड़ी मजबूरी इंसान का ईमान है, इसी के ऊपर इंसान की निजात है। अगर जुल्म के ख़िलाफ़ नहीं उठोगे, मजलूम की मदद नहीं करोगे, उल्टा जालिम का साथ दोगे, तो तुमसे ईमान की नेमत छीन जाएगी। अल्लाह ताला ईमान की नेमत को छीन लेंगे, बल्कि इंसान अल्लाह के गज़ब में आ जाता है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हक बात को समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم عرم وجوهنا على النار اللهم علف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا اللهم علف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الجهاد والمجاهدين اللهم انصر الذين يقاتلون في سبيلك في كل مكان اللهم انصر المسلمين المستضعفين ظافين في كل مكان اللهم اهلك الظالمين بالظالمين اللهم نجي اخواننا المسكونين اللهم اعتبهم امنين سالمين فاتحين يا رب العالمين اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك في ساحة القتال سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين